हर आदमी चाहता है कि उसका एक अपना घर हो, जैसा कि आप भी चाह रहे हैं। तो अब उस और अपना भी घर हो प्लस आसपास जो घर है उससे देखने में अच्छा हो, चाहे वो बाहर का लुक हो चाहे अंदर से देखने में हो, इस तरह से। तो घर बनाना तो हम लोग चाहते हैं, लेकिन कुछ अधूरी जानकारी होने के अनुसार जो है अच्छा घर नहीं बन पाता है और सुंदर भी देखने में नहीं लगता है। तो आज जो मैं आपको बताऊंगा, और ये मैं वीडियो सीरीज शुरू किया हूँ जिसमें हाउस कंस्ट्रक्शन स्टेप, मतलब कि घर बनाने का जो तरीका है उसको जो है हम बारीकी से आपको बताएंगे, शुरू से लेकर एकदम इनिशियली। मतलब जैसे ही आपके दिमाग में घर बनाने का ख्याल आ रहा है तो पहला ख्याल क्या आएगा, क्या स्टेप करें। तो एक एक करके मैं हम आपको जो है बताऊंगा। और इसका जो है मेरा पहला सीरीज है और इसको मैं जो है अपने प्लेलिस्ट में भी एक फोल्डर बना दूंगा जिसका टैग होगा आपका फोल्डर का नाम होगा हाउस कंस्ट्रक्शन स्टेप। तो ये स्टेप बाय स्टेप मैं बताऊंगा और आज स्टेप 1 है मेरा। तो पहला स्टेप क्या करना चाहिए, और इसमें जो है पहला स्टेप में मेरा टॉपिक है हाउ टू स्टार्ट, कैसे शुरू करें। कभी कभी हम लोग घर बनाना चाहते हैं लेकिन हम लोग अपने बुजुर्ग से मशवरा लेते हैं, चाहे अपने दोस्त से पूछते हैं कि भाई कैसा बनाना चाहिए, वो कैसे होगा। तो उस चक्कर में हम लोग क्या करते हैं, किसी कॉन्ट्रैक्टर का भी मतलब हेल्प लेते हैं और कॉन्ट्रैक्टर अपने अनुसार जो है बना देता है, जो कि देखने में उतना सुंदर नहीं रहता है। तो अगर मेरी बात मानिए तो अगर आप जो है हाउस के बारे में, घर बनाने के बारे में सोच रहे हैं, तो उसका पहला ही स्टेप है कि आपका ज़मीन के अनुसार, जितना आपका ज़मीन है उसके अनुसार जो है आप पहले अपना एक रिक्वायरमेंट दे दीजिए कि भाई कितना आपका बेडरूम होना चाहिए, कितना किचन तो एक ही होगा, कितना आपका टॉयलेट होना चाहिए, हॉल भी होना चाहिए कि नहीं चाहिए। सारा चीज़ आप जो अपने फैमिली के साथ मिलके विचार विमर्श कर लीजिए, ठीक है। और उसके बाद कितना फ्लोर का बनाना है, इन फ्यूचर में जो है चाहे 5 साल 10 साल बाद जो है चाहे सिंगल फ्लोर में ही काम चल जाएगा कि एक फ्लोर और बनाना पड़ेगा। ये सारा चीज़ डिसीजन ले करके एक चीज़ रेडी कर लीजिए और उसके बाद किसी आर्किटेक्ट चाहे सिविल इंजीनियर से कंसल्ट कीजिए। आजकल तो सिविल इंजीनियर भी जो है ड्राइंग बना करके देते हैं, आर्किटेक्ट तो बना के देते ही हैं, तो सिविल इंजीनियर भी ड्राइंग बना के आपको देंगे। तो अब आर्किटेक्ट के अनुसार जो है आप डिज़ाइन बनवा लीजिए। और उसमें क्या है कि अगर आप जो है वास्तु को मानते हैं, वास्तुशास्त्र को मानते हैं, उस हिसाब से जो है आपका किस साइड में जो है किचन होना चाहिए, बेडरूम होना चाहिए, ये सारा चीज़ जो है वो आपको बता देगा। तो वास्तु के अनुसार ही बना सकते हैं, नहीं तो बिना वास्तु के, जो वास्तु नहीं फॉलो करते हैं उनको तो कोई भी दिशा में जो भी चीज़ है उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये चीज़ हो गया। जब आप आर्किटेक्ट या इंजीनियर से अपने घर का नक्शा बना लेंगे तो उसके बाद आता है आर्किटेक्ट, तो आपको जो है पूरा प्लान दे देगा और उसके बाद साइड एलिवेशन सब दे देगा, लेकिन उसमें अब स्ट्रक्चर सरिया भी डालना पड़ेगा। तो सरिया के डिटेल के लिए जो है आप किसी स्ट्रक्चर इंजीनियर से संपर्क कर सकते हैं। नहीं तो अगर आप जो है 2 से 3 मंजिला तक बनाते हैं तो इसमें आपको जो है आर्किटेक्ट वाला ही सजेस्ट कर देगा कि इतना mm का सरिया उसमें देना है। तो ये 2 प्रोसेस हो गया। पहला है कि आपका ड्राइंग बना लीजिए, फिर अगर आप जो है स्ट्रक्चर के मदद से घर की मजबूती बनाना चाह रहे हैं तो आपको जो है रेनफोर्समेंट डिटेल के लिए स्ट्रक्चर इंजीनियर से संपर्क करना पड़ेगा। यानी तो कभी कभी क्या होता है कि आर्किटेक्ट इंजीनियर ही जो है स्ट्रक्चर वाला से मिला देता है, वो आपको सारा डिटेल दे देगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर बात करें तो अगर थोड़ा सा कन्फ्यूजन आपका दूर कर दे रहा हूँ कि भाई अगर हम आर्किटेक्ट या स्ट्रक्चर के पास जाएंगे तो पैसा ज़्यादा लग जाएगा, लगेगा। लेकिन हम अगर बात करें तो ये आपका रेट जो लेगा 20 से 25 रुपया लेगा आर्किटेक्ट, और स्ट्रक्चर वाला भी जो है आपका जो है
अगर स्ट्रक्चर वाला की बात करें वो भी जो है इसमें 10 से 12 रुपया आपका लगेगा, लेकिन ये रेट जो है जगह के हिसाब से डिफ़र करेगा। मैं पहले क्लियर बता दे रहा हूँ। तो हम आपको एक लमसम अनुमान बता दिया कि कितना लग सकता है। एक तरह से देखा जाए तो टोटल मिला करके आपको 30 रुपये पर स्क्वायर फीट आपका खर्चा पड़ेगा घर का नक्शा बनाने के लिए। अगर आपको अच्छा नक्शा चाहिए और देखने में पूरा सुंदर लगे, क्योंकि मैं तो पहले ही बता चुका हूँ, हर आदमी चाहता है कि वो जो घर बना रहा है बगल वाला चाहे सामने वाला के घर से थोड़ा सा सुंदर दिखे हर एक एंगल में, चाहे आपका डिजाइन में हो, चाहे टाइल में हो, चाहे पेंट पुट्टी जो भी है सब तरीके से, और कंफर्टेबल भी घर हो। देख कोई जैसे ही घर घुसे देखने से उनको जो दिल खुश हो जाए। तो एक ये हो गया। अब आगे जब बात करते हैं कि अगर आप जो है जिस एरिया में आप घर बनाना चाहते हैं, अगर वो आप जो है म्यूनसिपल चाहे नगर पालिका के अंदर है, तब तो आपको जो है उस नक्शा को जो है अप्रूवल कराना पड़ेगा। नहीं तो आप जो छोटे गांव में रहते हैं तो वहाँ जो आपको नक्शा को अप्रूवल कराने की ज़रूरत नहीं है। तो नक्शा को अप्रूवल कराने के लिए आपको जो है म्यूनसिपल चले जाइए, वहाँ पे कुछ फ़ीस रहता है। फ़ीस क्योंकि हर एक जगह का रेट अलग अलग है, आप वहाँ जा कर के वो फीस को दे करके जो है आप जो है वहाँ पे अप्लाई करके अप्रूवल करा करके तब जा करके घर बनाइए। नहीं तो अगर आपका ज़मीन म्यूनसिपल के अंदर आता है, नगर पालिका के अंदर आता है, अगर आप अप्रूवल नहीं किए तो कभी भी वो जो है निर्माण अवैध निर्माण होता है घर का। कभी भी जो है आपका नगर पालिका वाला आ करके आपके घर को तोड़ सकता है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। नहीं तो बहुत जगह जो है ब्लॉक भी होता है, अगर आपका ब्लॉक के अंदर आता है तो आप जो है ब्लॉक वाला से अप्रूवल ले लीजिए, यानी तो अगर गांव में बनाता है तो आप सरपंच को इन्फॉर्म कर दीजिए। तो ये सब तरीका है। तो कहीं भी जो है अवैध तरीके से घर ना बनाए, अगर बनाने से पहले जो है आप गवर्नमेंट को इन्फॉर्म कर दें। एक ये चीज़ हो गया। तो अब इसमें आता है कि लोग सोचता है कि अब घर तो प्लान देखें, हम आज जो हम आपको सिर्फ बता रहे हैं कि प्लानिंग कैसे करना है। तो ये सब हो जाने के बाद जो आप जब अब एक बजट पे भी थोड़ा सा ध्यान दे दीजिए कि भाई मेरा बजट कितना है। बजट के बारे में जानकारी लेने के लिए जिसको एस्टिमेशन बोलेंगे हम, एस्टिमेशन निकलवा लीजिए। वो आपका जो है सिविल इंजीनियर से, तो वो आपको एक सिविल चाहे स्ट्रक्चर इंजीनियर से वो आपको एक एस्टिमेट दे देगा कि हाँ कि अगर जितना आपका एरिया है और जितना फ्लोर का बनाना चाहते हैं उस हिसाब से, अगर मान लिया जाए कि एक एग्जांपल बता रहा हूँ कि 10 लाख रुपया आपको जो है लगेगा बनाने में, तो उस हिसाब से आपके पास बजट भी होना चाहिए। तो एस्टिमेशन निकालने के बाद जो आपको आया उसका जो कुछ परसेंट और एक्स्ट्रा ले लीजिए। तो अगर उतना रुपये आपके पास है उसके बाद आप जो शुरू कर दीजिए। नहीं तो बहुत जगह मैं देखा हूँ कि सिर्फ जो है प्लिंथ लेवल तक जो है बना करके छोड़ दिया। अब 4 साल 5 साल प्लिंथ लेवल भी यही है, फिर कुछ दिन बाद 4 साल 5 साल बाद फिर जो है आपका जो है लिंटल लेवल तक जो है कर दिया। तो ये भी जो है सही नहीं है मेरे हिसाब से, क्योंकि अगर आप जो है घर बनाना चाहते हैं तो उसको एक ही बार जो है पैसा जमा करके पूरा बना दीजिए, नहीं तो होम लोन ले लीजिए। तो इस तरह से है। तो अब बात करते हैं, तो अब बजट भी एस्टिमेशन आपका जो है पूरा हो गया। अब एस्टिमेशन के अनुसार जो आप जो है अब घर बनाना शुरू कर दीजिए। अब आगे हम बात करते हैं कि इसमें घर बनाने को लेकर के जो 2 प्रोसेस है, जैसा कि आप लोग को ही पता है। एक है जैसे RCC रेनफोर्समेंट सीमेंट कंक्रीट, ये तो आजकल हर जगह चला है। मतलब इसमें फ्रेम स्ट्रक्चर, मतलब कि इसमें आप जो है रेनफोर्समेंट आपको यूज करना है, जिसमें आपका प्लिंथ बीम कॉलम और प्लस आपका स्लैब सब में। लेकिन अगर हम बात करें RBC का रेनफोर्समेंट ब्रिक कंक्रीट, इसमें क्या होगा कि आपका ओनली इसमें इसका फाउंडेशन भी आपका जो है RCC का नहीं रहेगा, कॉलम नहीं रहेगा, इसमें सिर्फ ब्रिक के द्वारा ही बनेगा। लेकिन अगर RBC सिस्टम के द्वारा बनाते हैं, ये आपका जो है 1 से 2 फ्लोर तक बना सकते हैं, और ये जो है उतना भूकंप रोधी नहीं, भूकंप को झेल नहीं सकता। लेकिन अगर आप जो है RCC बनाते हैं फ्रेम स्ट्रक्चर, तो ये आपका जो है भूकंप झेल सकता है। तो ये चीज़ आप पहले डिसाइड कर लीजिए। हाँ, लेकिन अगर आप जो है RCC से बनाते हैं तो ये इन फ्यूचर में आप ऊपर घर बना सकते हैं, RBC में नहीं बना सकते, जो कि बहुत ही रिस्क है।
तो हम आगे बात करते हैं। एक ये चीज़ तो हो गया, ये चीज़ डिसीजन हो गया। अब एक और चीज़ डिसाइड करना होता है कि घर जो बनाना है इसमें जो आप किसी कॉन्ट्रैक्टर को बनाने के लिए दे दिया जाए या डेली लेबर में खुद बनाया जाए। तो हम एक चीज़ आपको बता देता हूँ कि हर आदमी तो एक्सपर्ट होता नहीं है। अगर आप पहली बार घर बनाना चाह रहे हैं, आपको तो उसके बारे में उतनी जानकारी होगी नहीं कि घर जो बना रहे हैं वो कैसे बनाना है, पहले क्या स्टेप होगा, पहले क्या बनाना चाहिए। तो ये सब जानकारी जो है एक आम आदमी को नहीं होता है। लेकिन मैं क्या कर रहा हूँ कि एक आम आदमी को आम आदमी तक मैं पहुँचा रहा हूँ कि अगर घर बनाने का स्टेप आप क्या क्या कर सकते हैं। उसी चीज़ को लेकर के जो मैं ये सीरीज़ शुरू किया हूँ, जिसका जो स्टेप 1 है, इसका जो बहुत सारा सीरीज आएगा जिसमें कि हम छोटा सा छोटा चीज़ आपको जानकारी दूंगा। जैसे भी मैं इस चीज़ की जानकारी दे रहा हूँ, शुरू करने से पहले क्या क्या करना चाहिए, फिर इसमें जो है अब फाउंडेशन कैसे करना चाहिए, प्लिंथ बीम कैसे करना चाहिए, फिर स्टेप बाय स्टेप जो बताएंगे आपको ब्रिक वर्क, फिर उसको जो है फिर अगर फिलिंग की बात करें वो हो गया, फिर तब जा कर के जो है लकड़ी का भी काम हो गया, स्लैब, जो भी बहुत तरह का हर तरह का चीज़ मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊँगा, जिसका मेरा बहुत सारा और सारा चीज़ आने वाला। तो हम बात कर रहे थे कि अब डेली लेबर में काम करवाया जाए कि कॉन्ट्रैक्टर को दिया जाए। तो अगर मैं आपको बताऊं तो किसी अनुभवी कॉन्ट्रैक्टर को, एक्सपीरियंस कॉन्ट्रैक्टर को आप ये काम दे सकते हैं। डेली लेबर में आप करवाएंगे तो बहुत सारा हेडेक होगा, आपको सुपरविजन की तरह वहाँ पे करना पड़ेगा। लेकिन कॉन्ट्रैक्टर को देंगे तो अपने सुपरविजन में रहेगा और वो करवा देगा और आप जो उसको सुपरविजन करते रहेंगे हमेशा। तो अब बात करते हैं कि कॉन्ट्रैक्टर भाई कितना लेगा बनाने का। तो नॉर्मली अभी अगर देखा जाए तो ग्रामीण क्षेत्रों सब में जो है कॉन्ट्रैक्टर जो लेता है घर बनाने का खर्चा जो है वो लेता है आपका जो है 200 रुपये से लेकर के 250 तक, 200 रुपये से 250 रुपये पर स्क्वायर फीट, ठीक है। और बहुत जगह जो है 150 से 200 भी ले आते हैं, डिपेंड करता है रेट। पहले मैं बता रहा रेट जो डिफर हो सकता है, और कुछ जगह तो इतना महंगा है तो वो आप ही डिसाइड कर सकते हैं। तो 200 से लेकर 250 रुपये वो रेट लेगा, उस हिसाब से जो है आपको घर बनाना है। अब जितना स्क्वायर फीट आपका एरिया है उस हिसाब से आपको रेट हो गया। तो ये हो गया ओनली आपका जो है फ्रेम सब कुछ सिविल वर्क करके वो दे देगा, कास्टिंग वस्टिंग सब कुछ करके। हाँ, कास्टिंग में भी आपको कंक्रीट आपको देना पड़ेगा, ओनली वो जो है स्टेजिंग शटरिंग सब करेगा, रड बांधने का, कास्टिंग आपका अलग खर्चा। तो कॉन्ट्रैक्टर हिसाब से रेट लेगा। तो अब एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट चीज़ आता है कि जब आप अगर आप घर बनाने के शुरू कर रहे हैं तो आप एक रजिस्टर रखिए जिसमें कितना मटेरियल आपका आ रहा, चाहे सीमेंट सेंट एग्रीगेट हो, तो वो सारा चीज़ आप उसमें होना चाहिए, और कितना आपका खपत हो रहा वो सब रजिस्टर ज़रूर बनाइएगा। तो स्टार्ट करने से पहले ये सब सारा चीज़ आपको जानकारी होना चाहिए, कभी भी इन फ्यूचर में जो है हिसाब किताब मिलाने में मिस्टेक ना हो। और कॉन्ट्रैक्टर के साथ अगर आप करवाना चाह रहे हैं तो आप उसके साथ एक एग्रीमेंट ले लीजिए कि भाई कि इतना रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से होगा। और कभी कभी क्या होता है कि अगर आप एग्रीमेंट नहीं बनाए तो कुछ कॉन्ट्रैक्टर क्या होता है कि बाद में जो आपका जो है बोले कि नहीं इस रेट में मेरा पोसाई नहीं हो रहा है और मुझे जो है रेट और चाहिए। तो ये सब सारा चीज़ आपको जब पहले से डिसाइड कर लेना है कितना रेट में उसको देना है, और जिसको हमको जो वर्क ऑर्डर बोलते हैं, वर्क ऑर्डर बना लीजिए और वर्क ऑर्डर के अनुसार जितना एरिया है उसके साथ बना लीजिए, उतना उस हिसाब से उसको पेमेंट करना। तो एक रजिस्टर भी है। और सबसे पहले अब हम थोड़ा सा जो आगे का जो मैं सीरीज बनाऊंगा उसका मैं एक थोड़ा झलक दे रहा हूँ। तो जहाँ पे आप बना रहे हैं सबसे पहले वहाँ पे वाटर का सप्लाई देख लीजिए। अगर आपको वहाँ पे खुद का बोरिंग लगाना है तो पहले बोरिंग लगा दीजिए, नहीं तो आपके एरिया में अगर वाटर सप्लाई है तो आप जो है टैंकर से पानी मंगा सकते हैं, ठीक है। अगर आपको बोरिंग पे डिपेंड रहना है तो अपने पास बोरिंग लगा लीजिए, और बोरिंग लगाने का भी खर्चा जो है आप देख लीजिएगा कि अलग अलग जगह जो है अलग अलग रेट होता है। तो ये है आपका जो है हाउस कंस्ट्रक्शन स्टेप को लेकर के 1 था, और इसमें जो है हाउ टू स्टार्ट, कैसे शुरू किया जाए घर बनाना, मैंने पहला स्टेप बताया। अब धीरे धीरे जिसका जो है बात करते हैं, इसका लेआउट होगा, फिर एक्सवेशन होगा, फिर फाउंडेशन उसमें करना, ये सारा चीज़ आपको बताऊंगा।
और इसके साथ साथ ही ये तो मैं आपको स्टेप बताऊंगा, और इसके साथ साथ ही मेरा एक और सीरीज शुरू हो रहा है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि भाई इसमें कितना खर्चा होगा। अगर आप जो है घर बनाने की सोच रहे हैं तो स्टेप बाय स्टेप क्या क्या खर्चा बनेगा। जैसे एक फाउंडेशन बनाने में कितना खर्चा बनेगा, एक कॉलम बनाने में कितना खर्चा बनेगा। तो मैं इसमें क्या करूँगा, सारा मटेरियल कॉस्ट से लेकर के लेबर कॉस्ट भी जो है इसमें ऐड करके बताऊँगा। तो मैं आपको एस्टिमेट बता दूंगा और लेबर कॉस्ट भी बता दूंगा, भाई इतना रुपये लग रहा है। अगर मान लें कि लेबर कॉस्ट हम लोग के इधर जो है अगर 400 रुपये है, अगर आपके यहाँ 500 चाहे 600 है, तो आप उसमें उस क्वांटिटी को ऐड कर दीजिए तो आपको रेट समझ में आ जाएगा। अगर मैं 400 रुपये रेट लेकर के मैं जोड़ा हूँ, तो आप अगर 600 रुपये लेकर चलते हैं तो दोनों में आपको जो एक्यूरेट मिल जाएगा। लेकिन मटेरियल का रेट जो है 19-20 रहेगा, थोड़ा मोड़ा आगे पीछे रहता है। तो दोस्तों ये था जो है हाउस कंस्ट्रक्शन को लेकर के। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये चीज़ पसंद ज़रूर आया होगा, और अगर पसंद आ गया है ज़रूर मेरे वीडियो को जो है लाइक कर दीजिए, और ये जानकारी उन दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए जो अपना घर बनाने की सोच रहे हैं, ड्रीम हाउस, और सबसे सुंदर बनाना हो तो आप जो है किसी आर्किटेक्ट चाहे सिविल इंजीनियर का हेल्प ले सकते हैं। और ख़ास करके हमारे चैनलवा को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि जैसे ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो उसके बगल में जो है एक बेल आइकन बन जाएगा, उसको भी जो है क्लिक कर देना है। तो उससे बेनिफिट क्या होता है ना कि जब जब जो है सिविल इंजीनियर दीपक कुमार को नया वीडियो अपलोड करेगा तो सबसे पहले आपका नोटिफिकेशन में शो करेगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।